मेरा नाम है शबाज और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल देसी ट्रकिंग। तो फ्रेंड्स, मैं आज आया हूँ तबूक में। इधर काम था थोड़ा 3-4 दिन के लिए और मेरा ट्रक खड़ा है इधर, स्टैंड किया है फूड ट्रक के साथ। तो मैं आज आपको दिखाता हूँ इधर कैसा काम ने मुझे रिहाइश दी है। इधर 3-4 दिन मैंने इनके साथ ही रहना है और आज मैं आपको दिखाता हूँ ये हमारा रिहाइश कैसा है और कैसे हम रह रहे हैं। ठीक है, ये अभी 3-4 दिन मेरा ट्रक इधर ही खड़ा रहेगा। ये 3-4 दिन के अंदर मेरा ट्रक खाली करेंगे। इसके अंदर सामान लोड है जैसे कि मुर्गी और ये फ्रोज़न का सामान, ये आप देख सकते हैं। ये सारा दूसरी कंपनी का ट्रक है। ये अलबेक का सेटअप है तबूक में। आज मैं आपको दिखाऊंगा इनका हाउसिंग जिधर हम रह रहे हैं। ठीक है, ये ट्रक इधर खड़ा कर दिए, इसमें सामान है, ये लोग खुद उतारेंगे। तो बाद में मुझे कॉल करेंगे, फिर मैं आ जाऊँगा। तो चलते हैं अभी रूम में दाखिल हो। ये गाड़ी मेरा वेट कर रहा है। अपना ट्रक मैंने इधर खड़ा कर दिया, अभी इसमें बैठ के हम जाएंगे रूम में। ये हमारा गाड़ी है, ये आप देख सकते हैं। अभी हम रूम में जा रहे हैं। ये कंपनी का गाड़ी है, हमें लेने आया है। ट्रक के इधर राइट साइड में नज़र आ रहा है बिल्डिंग, ये हमारी है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये हमारी बिल्डिंग है फ्रेंड्स। मैं अभी जा रहा हूँ अंदर। इसमें लिफ्ट की भी सहूलत है, वैसे भी जा सकते हैं। ऐसे लिफ्ट तो जाने हैं। ये सारा व्यू है, हमारी रहायश है। इधर भी लड़के रहते हैं और इधर। हाँ, क्या हाल है? ठीक है। ये मेरा रूम है इधर। ये यानी एक शिक्का में 3 रूम है, 1 2 3। ठीक है ना। ये इधर किचन है। तीन आदमी इधर रहते हैं। ये मेरी चारपाई है। मैं आज वापस जा रहा हूँ, 4 दिन के लिए आया था इधर।